भाई ये क्या हो रहा है, कुछ नया जुगाड़ हो रहा है इसमें तो। साबुन, भाई साबुन को गर्म किया जा रहा है। ये क्या है, इसमें विक्स भी डाली जा रही है। भाई ये क्या कढ़ाई को और में बनना है क्या इसमें? और भाई ये क्या कर दिया भाई, कुछ नया ही है इसके अंदर। मिट्टी भी साफ है। और भाई ये क्या टैबलेट बना हमारी। ओ भाई, यहाँ